Good morning, everyone. In the last class, I started talking about the word problems related to the maxima minima, and recall that was the question we were discussing. Show that of all the rectangles inscribed in a given fixed circle, anything which is fixed, that is a constant. So radius here is constant. So let me write it separately. And what we need to justify, the square has the maximum area, right? So here is the diagram. If this radius is r, this diagonal is 2r, because initially we are given with the rectangle. So I had taken this one side as 2x and the other one as 2y. 2x and 2y, reason, apply the Pythagoras theorem and I will get this result, and after simplification get one variable in terms of the other, and at the same time remember r is a constant. Now we need to maximize the area. So area of this rectangle would be length into breadth, 4xy. Replace the value of y from top. And then there is a very important result. Without proof, we are taking, you square the function, you take the square root or you cube the function. So whatever is the maxima minima of the new function, that exactly is the point where the maxima minima of the older function will take place. Therefore, when I square this, I will get rid of the square root and call this as say, a dash. So wherever a dash will be maximum, a will be maximum. Where is a dash is minimum, a will be also minimum. So simply x square multiplied, and I have my derivative. So this is now my function a dash. Let me get its derivative and equate the derivative to zero. So I told you to continue in the homework, but quickly let me further solve this quickly. So derivative equated to zero will give me 2x r square minus 4x cube is zero, or x r square is ye RHS mein aa gaya, ek 2 cancel ho gaya, right? X ye abhi cube aayega. एक x कैंसिल कर दीजिए तो r square is equal to 2x square, और x square is r square by 2, which gives me the value of x as plus minus r by root 2. But remember, x is representing the side, it cannot be negative. तो इसके बाद डायरेक्ट लिख दीजिए, that is okay. So x की ये वैल्यू आ गई. नाउ लेट मी कैलकुलेट दी डबल डेरिवेटिव, क्योंकि अभी मैक्सिमा मिनिमा का हमने डिसाइड नहीं किया है. सो दैट इज ओनली पॉसिबल व्हेन आई गेट दी डबल डेरिवेटिव. सो इस फंक्शन का अब जो बन चुका है, डेरिवेटिव का डेरिवेटिव करते हैं. याद रखिए विद रिस्पेक्ट टू x कर रहे हैं, r इज अ कॉन्स्टेंट, एंड ये आ जाएगा 12. इसका डेरिवेटिव 12 एक्स स्क्वायर. सो व्हाट इज द साइन ऑफ डबल डेरिवेटिव? मेन हमें क्या देखना होता है, साइन ऑफ डेरिवेटिव व्हेन एक्स इज नाउ आर बाय रूट टू. व्हेन आई पुट एक्स इज इक्वल टू आर बाय रूट टू, व्हाट विल हैपन? चेक इट आउट, दिस इज 2 आर स्क्वायर. तो 2 आर स्क्वायर एज इट इज माइनस 12 एक्स स्क्वायर, एंड व्हाट इज एक्स स्क्वायर की वैल्यू? आर स्क्वायर बाय 2. सिंप्लीफाई दिस, 16 इनटू 2 आर स्क्वायर माइनस 6 आर स्क्वायर माइनस 4 माइनस 64 आर स्क्वायर. रिमेंबर आर स्क्वायर इज नेगेटिव पॉजिटिव ऑलवेज, तो बाहर नेगेटिव साइन है. डबल डेरिवेटिव आ गया नेगेटिव,
जब डबल डेरिवेटिव नेगेटिव का मतलब ये क्या होता है ए डैश, और दैट इज ए इज मैक्सिमम. कब हुआ है मैक्सिमम? व्हेन एक्स इज आर बाय रूट टू. बट स्टिल देयर इज लास्ट स्टेप जो अभी मिसिंग है. व्हाट इज रिक्वायर्ड? हमने स्क्वायर अभी जस्टिफाई नहीं किया है, तो अब आप क्या करेंगे? y की वैल्यू क्या थी ये आप यहां निकाल चुके थे ऊपर, रूट आर स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर. सो सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ x हेयर, x की जगह लिख दिया r बाय रूट टू, तो एक्स स्क्वायर हो गया आर स्क्वायर बाय टू. टेक द एलसीएम एंड सिंप्लीफाई, y की वैल्यू आ गई r बाय रूट टू. दैट इज मैंने जस्टिफाई कर दिया कि x और y तो इक्वल आ गए हैं इसके, दैट इज रेक्टेंगल इज अ स्क्वायर. अगर x और y इक्वल हैं तो 2x भी 2y के इक्वल होगा, तो लेंथ एंड ब्रेड्थ इक्वल आ गई रेक्टेंगल की, तो रेक्टेंगल इज अ स्क्वायर. विच कंप्लीट्स द प्रूफ ऑफ दिस क्वेश्चन. एंड रिमेंबर आई यूज अ शॉर्टकट हेयर, ए के बाद स्क्वेयरिंग करके जो ए डैश बनाया है इससे ये क्वेश्चन अभी सिंपल बन गया है. अगर मैं ये नहीं करता ए डैश वाला, इट वुड हैव बीन मोर कैलकुलेटिव हेयर. अगर मैं फर्स्ट डेरिवेटिव यूज करता और कहीं ज्यादा मुश्किल हो जाता. तो यू नीड टू अंडरस्टैंड कि व्हेन वी रिक्वायर्ड टू स्क्वायर द फंक्शन टू मेक इट लिटिल बिट इजियर, तो बिलीव मी ऑन दैट ये थोड़ा एल्जेब्राइकली जो मैंने सॉल्यूशन दिया है ये इजी कैटेगरी में आता है. बट यस, इफ आई यूज द ऑल्टरनेटिव अप्रोच ऑफ यूजिंग ट्रिग्नोमेट्री, एटलीस्ट दिस क्वेश्चन कैन बी लिटिल बिट मोर सिंप्लीफाइड. बट इन जर्नल आई कैन नॉट थिंक एंड अप्लाई द ट्रिग्नोमेट्री टू ईच एंड एवरी क्वेश्चन गिवन टू मी. So I'll take a very few questions, examples, wherein trigonometry is going to support us. Same question using trigonometry. So already we are aware fixed circle means R is constant. You need to maximize the area. Right. Ab aap check kariye. If this is R, मैं इस पूरे को ज्वाइन कर देता हूं, ये ऑफ कोर्स सेंटर रहा होगा. दिस टोटल लेंथ इज 2R. As usual, I take this as 2x and 2y. And now let me call this angle as theta. Remember, this is not the square. So diagram may be deceptive. Initially, we have the rectangles inscribed in this. So this is basically the rectangle. So if this angle is taken as say theta, let me now get the area function, or wo hoga aapka length into breadth, 2x into 2y. And now let me use trigonometry. Basic trigonometry in this triangle will give me what is 2y upon 2r? Perpendicular upon hypotenuse. साइन थीटा होता है, टू से टू कैंसल, और इससे वाई आ जाएगा आर साइन थीटा. सिमिलरली व्हाट इज बेस अपॉन हाइपोटेन्यूस? कॉस थीटा, विच गिव्स मी द वैल्यू ऑफ एक्स एज आर कॉस थीटा. पुट द वैल्यूज ऑफ एक्स एंड वाई in the area function. So we have the area function as 4xy. X ki jaga rakh diya r cos theta, y ki jaga rakh diya r sin theta. So that area will be, if you note carefully, 4 ko likh deta hu 2 into 2. There is a reason. 2 sin theta cos theta will convert into a direct formula,
ऑफ साइन 2 थीटा. सो हेयर इज माय एरिया फंक्शन. रिमेंबर आर इज अ कांस्टेंट, इट इज इन द वेरिएबल थीटा ओनली. तो अब आप इसको डिफरेंशिएट कर दीजिए विद रिस्पेक्ट टू थीटा. ये तो कांस्टेंट, साइन का डेरिवेटिव कॉस हो गया और 2 थीटा से 2 आ गया. फॉर मैक्सिमा मिनिमा यूजुअल मेथड, पुट द डेरिवेटिव इक्वल टू 0. 4 आर स्क्वायर कॉस 2 थीटा इज 0. 4 आर स्क्वायर 0 हो नहीं सकता, ये 0 आ गया. कॉस 0 कब होता है? 90 डिग्री. और 2 थीटा इज पाई बाय 2. रिमेंबर ये ऑब्वियस था इस ट्राइंगल को देखकर कि थीटा मस्ट बी एन एक्यूट एंगल, तो इसीलिए मैंने जनरल सॉल्यूशन की बात नहीं करी है यहां पर कि कॉस थीटा इज इक्वल टू कॉस अल्फा. इसका जनरल सॉल्यूशन के अंदर इनफाइनाइटली मेनी एंगल्स आ जाएंगे, बट एक्चुअली आई एम इंटरेस्टेड एंड लुकिंग फॉर अ स्मॉल एंगल, स्मॉलेस्ट पॉसिबल एंगल. तो वो तभी आएगा जब मैं थीटा को पाई बाय 2 लूंगा, और थीटा आ गया पाई बाय 4. अगेन गेट्स डबल डेरिवेटिव. ये डबल डेरिवेटिव निकालते हैं हम. ये रहा मेरा डी ए बाई डी थीटा, इसका डबल डेरिवेटिव करना है. तो 4 आर स्क्वायर तो कांस्टेंट था पहले से ही, अब कॉस 2 थीटा का डेरिवेटिव माइनस 2 साइन 2 थीटा, विच इज माइनस 8 आर स्क्वायर इंटू साइन 2 थीटा. गेट द डबल डेरिवेटिव एट द वैल्यू ऑफ थीटा पाई बाय 4. सो 2 थीटा वुड बिकम साइन पाई बाय 2. साइन पाई बाय 2 तो 1 होता है. ये आ गया माइनस 8 आर स्क्वायर. माइनस 8 आर स्क्वायर इज क्लियरली नेगेटिव. नेगेटिव का मतलब क्या हो गया? ए इज मैक्सिमम व्हेन थीटा इज पाई बाय 4. मेजर पार्ट ऑफ द प्रॉब्लम इज डन. मैंने ए को मैक्सिमा जस्टिफाई कर दिया, बट अब ये स्क्वायर है वो रह गया पेंडिंग. वो कैसे करेंगे? नाउ आपके पास ही था, x की वैल्यू थी r cos थीटा और y की वैल्यू थी r sin थीटा. थीटा की वैल्यू रिप्लेस कर दीजिए बाय पाई बाय 4 r बाय रूट 2, और sin पाई बाय 4 भी 1 बाय रूट 2 होता है. रिकॉल पिछले क्वेश्चन में यही वैल्यूज आई थी हमारी x एंड y की, r बाय रूट 2. So when x is equal to y imply 2x is equal to 2y, or this imply rectangle is a square. तो हमने अब complete solution, rectangle is a square actually, वो मैंने justify करवा दिया है. Square भी हो गया, एरिया डबल डेरिवेटिव नेगेटिव आया था इसीलिए मैक्सिमा भी हो गया है. दोस टू थिंग्स वर आस्क्ड इन दिस क्वेश्चन. सो यू मस्ट हैव ऑब्जर्व इफ यू कंपेयर बोथ द अप्रोचेस, दिस इज वन मेथड एंड दिस इज द प्रीवियस वन. चॉइस इज प्योरली यूअर्स. विच एवर मेथड यू थिंक यू आर कंफर्टेबल विद, यू आर फ्री टू यूज. एज ऑलरेडी मैंशन, ट्रिग्नोमेट्री हर एक में हम नहीं लगा पाएंगे, बट अगर सोच पाते हैं ट्रिग्नोमेट्री से, डेफिनेटली वो क्वेश्चन लेसर कैलकुलेटिव रहेगा एज वन कैन नोट हेयर, क्योंकि फंक्शन एक आपका ईजी फॉर्म में बन जाएगा.
Before we move, please mark your attendance, everyone. इलेवन स्टूडेंट्स ने ज्वाइन किया है और एट ने अभी यहां अपनी अटेंडेंस मार्क किया है. प्लीज बी हेयर ओनली इफ यू विश टू स्टडी, अदरवाइज यू माइट हैव मच बेटर ट्यूटर देन मी. नो इश्यूज इन दैट. आप मत करिए ज्वाइन फॉर्मेलिटी के लिए. So, in case of word problems, I have divided my all the course in such a way. Initially, I will be referring to the two-dimensional geometry, and then I will be focusing on the 3D. In NCERT, it's mixed all together, but I have bifurcated 2D alag se, and then we'll be focusing on three-dimensional. So, check out this question. This is from your NCERT book 6.5 exercise. A wire of length 28 meter is to be cut into two pieces. There is a wire, ye wire of length 28 meter, and this is to be cut into two pieces. So what I will do, let me cut it from here. टू पीसेस है तो अगर एक की लेंथ हो गई, मैंने लिया एक्स मीटर, डेफिनेटली नेक्स्ट विल बी अनदर लेंथ वुड बी 28 माइनस एक्स मीटर. ये तो यूजुअल चीज है. वन ऑफ द पीसेस इज टू बी मेड इनटू अ स्क्वायर एंड द अदर इनटू अ सर्कल. जनरली व्हाट हैपेंस, हम फर्स्ट लेंथ को एक्स अगर लेते हैं तो पहले नंबर पे स्क्वायर लिखा है, इसका मतलब इसलिए मैंने क्या बना दिया, स्क्वायर. एंड द अदर लेंथ जो है, ये जो लेंथ है, ये किसमें कन्वर्ट कर दिया है, इनटू अ सर्कल. आप चाहते तो पहले वाले से सर्कल बना लेते, दूसरे वाले से स्क्वायर, इट हार्डली मैटर्स. जस्ट दैट द फंक्शन जो एरिया का बनने वाला है वो फेस वैल्यू देखने में अलग हो जाएगा, कैलकुलेशन विल बी टोटली डिफरेंट, बट एट द एंड जो चाहते हैं सेम वही आंसर बनेगा. दैट यू कैन इजीली वेरीफाई. क्वेश्चन क्या है, व्हाट शुड बी द लेंथ ऑफ द टू पीसेस सो दैट कंबाइंड एरिया ऑफ स्क्वायर एंड सर्कल इज मिनिमम. बाय डिफॉल्ट देखो आपको एक क्लियर हो जाएगा, अगर मैं यहां मिनिमम की जगह मैक्सिमम लिख दूंगा ना, क्वेश्चन पॉसिबल ही नहीं होगा, क्योंकि डबल डेरिवेटिव मेरा इसमें गारंटेड पॉजिटिव आ रहा होगा. तो इसीलिए ये क्वेश्चन मिनिमा में ही पॉसिबल रहा है. सो वायर इज टेकन. एक मिनट. सो एक पीस में मैंने क्या बना दिया है, स्क्वायर. तो लेट मी कंसीडर, दिस इज द स्क्वायर जो इस वायर से बनकर आया है, और ये आ गया सर्कल. सो अगर इसकी साइड स्क्वायर की ए ले लिया, रेडियस ऑफ सर्कल आर ले लिया, तो क्लियरली वन कैन अंडरस्टैंड द बेसिक आइडिया. जो ये एक्स मीटर की लेंथ है वो इस पूरे स्क्वायर का पेरीमीटर बन जाएगा. माने पेरीमीटर 4a होता है, एंड सर्कल के लिए क्या हो जाएगा, ये 28 माइनस एक्स, इट विल बिकम द सर्कमफ्रेंस. क्योंकि ये पूरी वायर जो है, ये जो बना है आउटर बाउंड्री, वो 28 माइनस एक्स से बना है, तो वो होगा सर्कमफ्रेंस, विच इज 2 पाई आर.
तो यहां अब हमने बेसिक फंडामेंटल कंसेप्ट ऑफ क्लास सेवेंथ एंड एट्थ यूज किया है। इससे a कितना आ गया x बाय फोर एंड r की वैल्यू 28 माइनस x बाय r, ओ सॉरी बाय r लिख रहा हूं ना, तो 2 पाई। एनी डाउट इन दिस? यहां तक किसी को भी डाउट है तो देख लीजिए, क्योंकि इसके बाद तो बहुत इजी चीजें शुरू हो रही हैं। वंस आई हैव गॉट दिस, अब मुझे कंबाइंड एरिया की बात करनी है। तो नाउ एरिया फंक्शन को मैं ए कह देता हूं, कंबाइंड एरिया स्क्वायर का एरिया साइड स्क्वायर, सर्कल का एरिया पाई आर स्क्वायर, ये हो जाएगा फॉर्मूला। रिप्लेस द वैल्यू ऑफ ए बाय एक्स बाय फोर, आर स्क्वायर का मतलब 28 माइनस एक्स ओवर 2 पाई का होल स्क्वायर। एरिया फंक्शन इज कन्वर्टेड इनटू वेरिएबल एक्स ओनली, एक्स के अलावा तो सब कुछ कांस्टेंट है। तो आप इसको थोड़ा सा चलिए तो और सिंप्लीफाई कर लेते हैं, प्लस पाई, पाई से पाई कैंसल हो जाएगा, नीचे 4 पाई आर स्क्वायर आ रहा है। सो थोड़ा सा सिस्टमैटिक वे में लिखते हैं तो वो 1 बाय 4 पाई बचेगा, एक पाई से पाई कैंसल हो गया एंड 28 माइनस एक्स का होल स्क्वायर। डू नॉट ओपन द स्क्वायर ऑफ दिस 28 माइनस एक्स का होल स्क्वायर, लेट दिस बी द एरिया फंक्शन ओनली, क्योंकि अल्टीमेटली मुझे अब इसको सिर्फ डिफरेंशिएट करना है। सो अब आप जब इसको डिफरेंशिएट करेंगे क्या आ जाएगा, डी ए बाय डी एक्स, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव 2x आ गया, और 28 माइनस एक्स का इसका डेरिवेटिव 2 पहले आ जाएगा, और अंदर वाली टर्म का डेरिवेटिव भूल मत जाना, 28 माइनस एक्स चेन रूल से माइनस 1 आ गया, विच इज से एक्स बाय 8 माइनस 1 बाय 2 पाई इंटू 28 माइनस एक्स। फॉर मैक्सिमा मिनिमा पुट डेरिवेटिव इक्वल टू 0, एक्स बाय 8 ये माइनस इधर आकर प्लस हो जाएगा, वो आप एक स्टेप एक्स्ट्रा लिख लेना, और क्रॉस मल्टीप्लाई किया ये 2 पे 8 भी कैंसिल कर देते हैं, तो पाई एक्स इज इक्वल टू 4 इंटू 28 माइनस एक्स, पाई एक्स इज इक्वल टू 112 माइनस 4x, कंबाइन लाइक टर्म्स। इसके बाद ये सिंपल कैलकुलेशन आ गई है, x कॉमन और RHS में आ जाएगा पाई प्लस 4, यूनिट आपको मीटर में गिवन था क्वेश्चन में, इसीलिए ये मीटर में आ गई x की वैल्यू। नो नीड टू सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ पाई, ना ही 3.14 ना ही 22/7, यही आंसर में x की वैल्यू आने वाली है। वंस आई हैव x विद मी, अब हम डबल डेरिवेटिव निकालेंगे, इसका डबल डेरिवेटिव होना है तो वो आ जाएगा 1 बाय 8 एंड माइनस माइनस प्लस 1 बाय 2 पाई, वो आप चेक कर लीजिए डबल डेरिवेटिव, क्लियरली दिस इज पॉजिटिव, डबल डेरिवेटिव पॉजिटिव का मतलब ए हो गया मिनिमम, यही हम चाहते थे। बट आपसे लास्ट में क्वेश्चन क्या पूछा है, लेंथ ऑफ द टू पीसेस, तो आप चेक करिए लेंथ ऑफ टू पीसेस क्या हो गई, एक्स मीटर एंड दूसरा तो था 28 माइनस एक्स मीटर, मतलब
एक्स की जगह तो ये रहा एंड अदर वन विल बी 28 माइनस एक्स की वैल्यू रख दिया एंड टेक द एलसीएम एंड सिंप्लीफाई. सो 112 अपॉन पाई प्लस 4 मीटर एंड द अदर लेंथ व्हेन यू टेक द एलसीएम 28 पाई 112 कैंसल विच इज योर रिक्वायर्ड फाइनल आंसर. और अब क्लास ओवर हो रही है, अब ज्वाइन का कोई बेनिफिट नहीं है सर. सो एवरीवन प्लीज मेक अ नोट ऑफ इट. ये बेसिक क्वेश्चंस बट वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आर, एक्सपेक्ट करिए ये आपके कन्वर्ट होने वाले हैं इन दी केस स्टडी क्वेश्चंस. केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस वो यही सिचुएशन मान लीजिए आपके पास गिवन है सब कुछ, कुछ ऐसा सा वर्ड प्रॉब्लम डायग्राम और वो दे दिया एंड देन इट विल बी फॉलोड बाय सर्टेन पार्ट्स. 5 डिफरेंट एमसीक्यू की टर्म में क्वेश्चंस आ गए. सो आपसे पहला क्वेश्चन ये कहेंगे, इफ यू कंसीडर द साइड ऑफ स्क्वायर एज ए एंड द रेडियस ऑफ अ सर्कल सो फॉर्मड इज आर, व्हाट इज द एक्सप्रेशन फॉर एरिया. तो ये वैल्यू आपसे एक्सपेक्ट कर रहे होंगे कि आप एमसीक्यू ऑप्शंस में से चेक करो कि क्या बन रहा है. What is the value of x on which maxima or minima will take place? तो ये आंसर आपका नेक्स्ट एमसीक्यू में एक्सपेक्ट करेंगे. What is double derivative coming? What are the lengths of the two pieces? So like the same way, जो जो step by step involved हुए हैं इस क्वेश्चन में, they will be considered and can be asked in the form of simple MCQ questions or case study based questions. Any doubt to anyone? We have our next period. Second period mein I will continue further. This is the next question. Just agar aap karna chahe, try. Very simple question. I will just give you the basic hint now and then after 2-3 minutes I will end the class. Find the point on this curve y square equal to 4x. Parabola ki baat kariye, which is nearest to the point 2, 1. Y square equal to 4x is right parabola. To kuch aisa diagram ja raha hai. Ye actual mein maine wo graph software se banaya hai is parabola. And then you have need to find the point on this curve. Ye red curve pe koi point batana hai, which is nearest to 2, 1. Check this out. Ye raha aapka point 2, 1. To ab aapko is curve pe koi ek aisa point locate karna hai, jo iske nearest ho. Dekhne se lag raha hai ki shayad ye wala point hoga. राइट ये विजुअल की मैं बात कर रहा हूं बट इट इज अननोन टू मी. लेट मी कंसीडर दिस इज द पॉइंट. और अब आपको नियरेस्ट का मतलब क्या हो गया है, आपको मिनिमाइज करना है किसे, ए बी लेंथ को, तभी तो ये मिनिमम डिस्टेंस होगा और पॉइंट नियरेस्ट हो जाएगा. तो मिनिमाइज करना है लेंथ ए बी को और ए बी किसके इक्वल है, सिंपल डिस्टेंस फॉर्मूला ये आ गया. इसे अगर मैंने से एल कह दिया और फॉर अ सेक ऑफ सिंप्लिसिटी याद रखिए एल स्क्वायर जिसे हम एल डैश कह देंगे ताकि रूट हट जाएगा, ये आ जाएगा. बट दिस इज इन टू वेरिएबल, आप किसी भी एक वेरिएबल की वैल्यू हटा रिप्लेस कर दो तो x की वैल्यू क्या है, y स्क्वायर बाय 4. x की जगह लिख दिया y स्क्वायर बाय 4. नाउ इट इज द फंक्शन इन l डैश,
get its derivative at y and simplify. So the basic idea is given. Please continue. I am ending the class now. Please mark your attendance. Everyone, mark your attendance and then you can leave the class. I'll continue with this question only in our next class. Excuse me, sir. Yes. Sir, I have math as an additional subject. Shall I also mark my attendance? Sorry? Sir, I have math as an additional subject. Ah, sir, yeah, bilkul, bilkul. Have to make the attendance. Yes, yes.